हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपकी अपनी यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है ऑल हेल्थ इन्फॉर्मेशन। तो दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है हम घर पर ही सर्दी, खांसी, ज़ुकाम की सिरप कैसे बनाएं। लेकिन उससे पहले आप हमारी इस यूट्यूब चैनल को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और नीचे दिए गए बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, जिससे आपको हमारी हर तरह की वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो आइए जाने दोस्तों, सर्दी, खांसी, ज़ुकाम की सिरप बनाने का घरेलू उपाय और उसके फ़ायदे। जैसे ही दोस्तों सर्दियों का मौसम आता है तो हमें कई प्रकार की एलर्जी, खांसी, सर्दी और ज़ुकाम की तकलीफ़ें होने लगती है। वैसे देखें तो ये तकलीफ़ हमें आम लगती है, लेकिन ये हमें परेशान करके रख देती है। हमारा कहीं मन नहीं लगता और नाक से पानी निकलता रहता है और कई बार तो हमें इतनी खांसी हो जाती है कि खांसी रुकने का नाम नहीं लेती। ऐसे में हम कई बार मेडिकल स्टोर से गोलियां खाते रहते हैं या फिर डॉक्टर के पास जाकर इसकी महंगी दवाइयाँ करते रहते हैं और यह दवाई हमारी बॉडी में नुकसान करती है। अगर हम इसका घरेलू उपचार करें तो यह हमें फ़ायदा भी करता है और कोई नुकसान भी नहीं करता। तो आइए जानते हैं इसका घरेलू उपचार। तो सबसे पहले आप थोड़ा सा अदरक लें, थोड़े से तुलसी के पत्ते लें और 2 से 3 कली लहसुन की लें। आप इन 3 चीज़ों को छोटे से मिक्सी जार में 3 से 4 चम्मच पानी डालकर इसको पीस लें। उसके बाद इस पीसे हुए पेस्ट को एक कॉटन के कपड़े में डालकर उसको निचोड़ें। इसमें से जो रस निकलेगा वही आपकी सर्दी, खांसी, ज़ुकाम की दवाई है। अब आप इस रस में 5 से 6 चम्मच शहद मिलाइए और इसको चम्मच से हिलाइए। अब आपकी दवाई तैयार हो चुकी है। आप इसको सुबह, शाम, दोपहर तीनों टाइम एक एक चम्मच ले सकते हैं। इसके कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। आप इसको ज़्यादा बनाकर एक कांच की छोटी बोतल में 2 से 3 दिन के लिए भर कर रख सकते हैं। अब जानते हैं दोस्तों इसके फ़ायदे। दोस्तों, यह सिरप आपके सर्दी, खांसी और छाती में जमे हुए कफ को बाहर निकालने में मदद करती है। ये आपकी बंद नाक को खोलकर सांस लेने में जो तकलीफ है उसे ठीक करती है। इसमें लहसुन और अदरक है। उसमें लहसुन हमारी बॉडी में जो ब्लॉकेज नसों को भी खोलती है और अदरक हमारे पेट में होने वाले गैस को ठीक करता है। तो आशा करता हूँ कि आपको वीडियो में बताई गई सभी जानकारी को अच्छी तरह से पता चल गया होगा। अगर आपको हमारी यह वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। और हाँ दोस्तों, आप हमारे फेसबुक और इंस्टाग्राम की चैनल को भी ज़रूर फॉलो करें, जिसकी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो मिलेंगे दोस्तों और एक नई वीडियो के साथ। तब तक आप अपना ध्यान रखें दोस्तों। जय श्री कृष्णा।